हमारा बीच छः सौ एक नंबर मकान है हमने सुबह देखा सात बजे तो हमारा पूरा पिछड़ा हुआ माल मिला पूरा दागिना चोरी तो हो गया जो सोने का डायमंड वो पूरा चोरी तो हो गया थोड़ा तो बहुत कैश चोरी तो हुआ है સાચી વાત છે પોલીસ ફરિયાદ તો કરે કરી છે આ કામ આપડે પોલીસ પ્રશાસન નું આ કામ કરી જ રહ્યા છે પણ અહીનો જે રહીશો નો જે આક્રોશ છે એની સાથે આપણે વ્યસ્ત જોઈએ કે केवी रीते व्यस्त कर रहा है पहले मेरे मकान का ताला टूटा था चार महीने पहले एक बाइक चोरी हुआ था अब ये सोसाइटी बिल्डर के अंडर में है बिल्डर को तो हमने सब कुछ इकट्ठा होकर बोला था आठ ब्लॉक बना के रखे हैं कैमरा दो ही रखा है इसमें एक सिक्योरिटी गार्ड खाली गेट पे चार दिवारी पे कोई वायर नहीं है कहीं से भी चोरा के कूद सकता है तो आठ ब्लॉक में दो ही कैमरे में कैसे काम चलेगा गेट पे ये चोर बाहर से आ गया तो कहाँ कैमरे में दिखेगा तो सेफ्टी का कोई सलूशन नहीं है इधर अभिलाषा सोसाइटी आपके घर पे भी चोरी हुआ था मेरे घर पे भी चोरी मैं भी इस कल रात को गया था मेरे गांव तो शाम सुबह आ तो पता चला मेरे घर की चोरी हुई गई हमारे तो घर में चोरी हो गई थी बोलिए तो बाहर चले गए थे इसके घर में चोरी हो गई कितनी चोरी थी हमारे घर में कितना का अस्सी हजार दे सोना गया है दस ग्राम और चांदी के टिक्का गया है चाय सोने की चाय गई अरे हमारे हमारी तो बाइक उठा ले गए अभी यहाँ इस सोसाइटी में नहीं रहते हैं सोसाइटी छोड़ दिया तीन चार महीने पहले हमारी बाइक उठा ले गए कैमरे में भी आया है अपनी बाइक उठा ले गए कैमरे में भी आया था यहाँ सी सीसीटीवी कैमरे में भी आया था दिल्ली हरियाणा कंटेनर सर्विस का हमारा पहले ऑफिस यहाँ हम लोग रहते हैं असलाली में हमारा ऑफिस था यहाँ पर रहते थे अभिलाषा में उठा ले गए बाइक न पुलिस ने कुछ किया न कुछ भी हुआ है अभी हम लोग कमरा चेंज कर दिया अभिलाषा में नहीं रहते बीच दीजिए सोसाइटी में चोरी ही हो रहा है कल के डेट में मर्डर हो जाए इसका जिम्मेदारी कौन लेगा न बिल्डर इसका जिम्मेदारी ले रहा है न सोसाइटी वाले पुलिस में भी कम्प्लेन करने पर कोई इंक्वायरी नहीं आ रहा है इसके लिए जल्द से जल्द इसका कोई कोई न निकाले और जो चोरी हुआ है उसका भी कृपया करके देने का कोशिश करे मेरा आप से लोगों ऐसी यही रिक्वेस्ट है और यही विनती भी है तो बात कि जे आज लोग घर में दागिना बसावता है सोना चांदीना સંકટ સમયની બારી હોય છે કે જ્યારે કોઈ બી તકલીફ આવે છે તો એને વેચીને એ સંકટ દૂર કરવામાં આવે છે અને પોલીસ દ્વારા બી એમને કમ્પ્લેન બી કરવામાં આવી છે પોલીસ તો એમનું કામ કરી જ રહી છે પણ અહિયાં જનતા जे बिल्डर सामने भी बात करी जाए कि की सेफ्टी मांगे छे तो ये भी बिल्डर द्वारा द्वारा आवी रही छे तो हो गए दो इधर रहते हुए बिल्डर पे ये सोसाइटी है एक चौकीदार रखा वो भी जब चोरी होने लगी तब गेट पे आके एक बैठा रहता रात को पूरा आठ ब्लॉक में एक बंदा क्या करेगा कोई कैमरा नहीं है चार दीवार पांच फीट की है कोई भी कूद के उस उसपे आ सकता है उसके ऊपर वायर भी नहीं है तो क्या करेगा मकान मालिक क्या करे बताओ पैसा दे दिया पैसा जो हमारा था वो लूट लिया

જેટલા બી ઘરના લોક તોડવામાં આવ્યા છે એના દ્રશ્યો પણ બતાવવામાં આવ્યા છે અને પોલીસ પ્રશાસન તો એનું કામ કરી જ આ લોકોની એટલી જ એમનું એવું કહેવું છે કે ભાઈ જલ્દીથી જલ્દી એ ચોરોને પકડવામાં આવે અને એમનો જે માલ મુદ્દા એમને જે ગયેલો છે એ એમને પાછો મળે અને એ પણ બિલ્ડરને રિક્વેસ્ટ રિક્વેસ્ટને કરશે તો એ લોકો બિલ્ડર દ્વારા પૂરી કરવામાં આવે તેથી આવો આવતી બીજી વારમાં આવી કોઈ ઘટના ના બને એના માટે એ સેફ્ટી જરૂરી છે જોતા રહો મનીષ પ્રજાપતિના સ્ટારની નમસ્કાર